हेलो दोस्तों, आज हम चेक करेंगे इस टाइप का चक्री कैसे चेंज करें। पहले पता करें कि चक्री में नट वाला है कि फंसाने वाला है। तो वो फंसाने वाला है या दोनों देखने में सेम लगता है। आप पता करते हैं इसको, अगर नट वाला होगा तो ऐसे करने से ये खुल जाएगा। ये देखिए, ये नहीं खुल रहा है, इसका मतलब ये नट वाला नहीं, फंसाने वाला है। फिर साइड से कॉपलर को ऊपर करें, ये देखिए ये ऊपर आ गया, इसका मतलब ये फंसाने वाला था। फिर दूसरा कॉपलर ले लें आप और इसमें फंसा लें और ऊपर से कोई भी चीज़ से ठोक दें। ये देखिए हम ठोक रहे हैं। ये देखिए मेरा कॉपलर सेट कर गया है। बहुत आसान तरीका, आप भी अपने कॉपलर चेक कर सकते हैं। ये देखिए चेक करके देख रहे हैं।